लोग पूछते हैं इतनी देर किचन में अकेले क्या करते हो। हम उन्हें कैसे ही बताएं कि बाहर की भीड़ से ज़्यादा सुकून हमें यहाँ की तन्हाई में मिलती है। बाहर बैठो तो लोग जज्बात सुनते कम हैं और उनका तमाशा ज़्यादा बनाते हैं। पर यहाँ यहाँ कोई जज नहीं करता। यहाँ दिमाग का शोर थोड़ा थम जाता है। यहाँ हम सिर्फ खाना नहीं बनाते, बिखरे हुए खुद को फिर से समेटते हैं।